हेलो फ्रेंड्स, गोल्डीज किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अपने किचन में चाइनीज स्पेशल डिश बनाएंगे जिसका नाम है चाइनीज भेल। तो चलिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी की शुरुआत करते हैं। चलते अपने किचन में और बना लेते हैं यम्मी टेस्टी चाइनीज भेल। गोल्डीज किचन को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को क्लिक करिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। चाइनीज़ भेल बनाने के लिए यहाँ पर हमने 2 कप के करीब फ्राइड नूडल्स लिया है। ये फ्राइड नूडल्स बहुत ही आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा। इन केस ये आपको मार्केट में नहीं मिलता है तो आप इसे अपने घर पर ही बना सकते हैं। नूडल्स को लेकर आप उसे बॉईल कर लीजिए और उस बॉइल्ड नूडल्स को ठंडा करके आप उसे फ्राई कर लीजिए ऑयल में। आपका फ्राइड नूडल्स रेडी हो जाएगा। आप उसे चाइनीज़ भेल आराम से बना सकते हैं और इस तरीके से आप उसे तोड़ लीजिए। बारीक कटा हुआ प्याज लिया है 1 मीडियम साइज़ का। बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च लिया है 1 मीडियम साइज़ की। बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी लिया है हमने 1 कप। बारीक कटा हुआ कैरेट लिया है हमने ½ कप। 1 मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटो लिया है हमने। चाइनीज़ भेल की गार्निशिंग के लिए स्प्रिंग अनियन लिया है 1 टेबलस्पून। शेज़वान चटनी लिया है 3 से 4 चम्मच। स्पाइसी टमाटो केचप लिया है हमने 3 से 4 चम्मच। नमक लेंगे हम स्वाद के अनुसार। तो चलिए फ्रेंड्स, जल्दी से हम तैयार कर लेते हैं चाइनीज़ भेल। चाइनीज़ भेल बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक बोल ले लिया है। हमें बड़े बोल की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि सारे वेजिटेबल्स को ऐड करके हमें मिक्स करना है। तो चलिए, सबसे पहले हम इसमें फाइनली चॉप किया हुआ अनियन ऐड करेंगे। साथ ही साथ हम इसमें फाइनली चॉप किया हुआ 1 कप कैबेज ऐड करेंगे। आप इसमें अपने मनपसंद का कोई भी रॉ वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद है। साथ ही साथ हम इसमें फाइनली चॉप किया हुआ टमाटो ऐड करेंगे। अब हम इसमें फाइनली चॉप किया हुआ कैरेट ऐड करेंगे। साथ ही साथ हम इसमें फाइनली चॉप किया हुआ कैप्सिकम ऐड करेंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने डिफरेंट टाइप के रॉ वेजिटेबल्स को ऐड किया है फाइनली चॉप करके। तो चलिए, अब इसमें हम सॉल्ट ऐड करके इसे साइड में रख देंगे। तो चलिए, अब इसमें हम सॉल्ट ऐड करेंगे। ½ टेबलस्पून के करीब हमें नमक डाल देना है। आप स्वाद के अनुसार भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अगेन अच्छे से मिक्स कर देंगे और 1 मिनट के लिए इसे साइड में रख लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको एक टिप देना चाहूँगी। जब भी आप इसमें रॉ वेजिटेबल्स ऐड करें, सबसे अच्छा है आप उसे पहले फ्रिज में रख दें और फिर उसके बाद आप इसे फाइनली चॉप करके इसका इस्तेमाल करें। इससे इसमें क्रंचनेस और बढ़ जाएगा। तो चलिए, अब इसे हम साइड में रख लेते हैं और सॉसेस को तैयार कर लेते हैं जो चाइनीज़ भेल में डाला जाएगा। सॉस को तैयार करने के लिए यहाँ पर हमने एक छोटा सा मिक्सिंग बोल ले लिया है। अब इसमें हम 3 to 4 टेबलस्पून हम इसमें शेज़वान चटनी ऐड करेंगे। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही साथ हम इसमें स्पाइसी टमाटो केचप ऐड करेंगे 3 to 4 टेबलस्पून। चाइनीज़ भेल में टैंगी फ्लेवर लाने के लिए आप इसमें सोया सॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप 2 से 3 चम्मच इसमें सोया सॉस डाल दीजिए। अगर आप उसे अवॉइड करना चाहते हैं तो आप इसमें 1 टेबलस्पून लेमन जूस डाल दीजिए और इस सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लीजिए जिस तरीके से हम ये 2 इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर रहे हैं। अगर ये थोड़ा सा स्पाइसी हो जाता है तो आप इसकी स्पाइसीनेस को कम करने के लिए ½ टेबलस्पून वाइट विनेगर ऐड कर दीजिए। तो लीजिए, यहाँ पर हमारा सॉस रेडी हो चुका है। तो चलिए, अब हम रॉ वेजिटेबल्स में इसे मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर हमने जो रॉ वेजिटेबल्स को कट किया था और इसमें हमने सॉल्ट ऐड करके इसे मिक्स करके रख दिया था। तो चलिए, अब हम सारे इंग्रेडिएंट्स को इसमें डालकर इसे मिक्स करेंगे। तो चलिए, अब इसमें हम सबसे पहले फ्राइड नूडल्स ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने होममेड फ्राइड नूडल्स लिया है 2 कप के करीब। तो चलिए, अब इसमें हम सॉस ऐड करेंगे जो हमने बनाया था। हम इसमें पूरा सॉस ऐड कर देंगे और अब हम इसे मिक्स करेंगे अच्छे से ताकि सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिल जाएं। यहाँ पर हमने एक स्पून के सहारे इसे अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिए। ये स्नैक्स इतना अच्छा है कि बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और झटपट ख़त्म भी हो जाएगा।
तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर दिया है। चाइनीज़ भेल हमारा रेडी हो चुका है, सॉसेस और वेजिटेबल्स अच्छे से मिल गए हैं। तो चलिए अब इसे हम सर्व करेंगे एक सर्विंग बोल में। तो चलिए हम इसे फटाफट सर्व करते हैं। यहाँ पर हमने एक सर्विंग बोल ले लिया है और हम इसी सर्विंग बोल में इसे सर्व करेंगे। आप चाहें तो इसे एक छोटे से बोल में भी सर्व कर सकते हैं। आप जिस तरीके से इसे और क्रिएटिव बना सकते हैं उस तरीके से आप बनाइए और फैमिली के सामने इसे प्रेजेंट करिए। चाइनीज़ भेल को हमने एक प्लेट में सर्व कर लिया है और अब हम इसे गार्निश करेंगे स्प्रिंग अनियन के साथ। तो चलिए हम ऊपर से स्प्रेड कर देते हैं स्प्रिंग अनियन। यहाँ पर हमने फाइनली चॉप किया हुआ स्प्रिंग अनियन लिया था। तो लीजिए फ्रेंड्स, रेडी है हमारा स्पाइसी स्नैक्स चाइनीज़ भेल। आप इसे अपने घर पर ज़रूर बनाइए, बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको खिलाइए। आई एम श्योर फ्रेंड्स कि ये रेसिपी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करेंगे और फ्रेंड्स अपने एक्सपीरियंस कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखेंगे। तब तक के लिए फ्रेंड्स खाते रहिए, पीते रहिए और फ्रेंड्स देखते रहिए गोल्डीज़ किचन। थैंक यू फ्रेंड्स, बाय बाय।